क्या आपके कानों में भी ऐसी आवाज आती है? तो कभी सोचा है कि ये क्यों और कहां से आती है? अगर नहीं तो मैं बताती हूँ। इसे टिनिटस कहते हैं। जब भी कोई आवाज हमारे कानों में आती है तो हमारे कानों के अंदर वाला पोर्शन इस साउंड को इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में कन्वर्ट कर देता है ताकि ये सिग्नल्स ब्रेन तक पहुँच सके। साउंड को इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में कन्वर्ट करने के लिए इनर ईयर का पोर्शन, जिसे कॉक्लिया कहते हैं, बहुत अहम रोल अदा करता है। जब साउंड वेव्स कान में आती हैं तो कॉक्लिया में मौजूद ये छोटे छोटे से हेयर लाइक सेल्स, जिन्हें स्टीरियोसीलिया कहते हैं, वाइब्रेट करने लग जाते हैं। लेकिन बहुत ज्यादा वक्त तक बहुत ऊंचा साउंड सुनने की वजह से ये स्टीरियोसीलिया डैमेज हो जाते हैं और अपना फंक्शन ठीक से परफॉर्म नहीं कर पाते, जिस वजह से ब्रेन तक ठीक से इलेक्ट्रिक सिग्नल्स नहीं पहुंच पाते और इसे साउंड डिटेक्ट करने में प्रॉब्लम आती है और कानों में कंटिन्यूअसली ऐसी आवाज आनी शुरू हो जाती है।